तो हेलो दोस्तों, मैं वहाँ से रजार, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो देख पा रहे हैं हीरो HF डिलक्स है दोस्तों। ये BS6 वाला वर्जन है। तो ज़्यादातर BS6 गाड़ी में हमारा स्प्लेंडर प्लस हो या HF डिलक्स हो, जो भी गाड़ी है नॉर्मल, उसमें साउंड का इशू हो जाता है दोस्तों बहुत जल्दी। तो हमारा कस्टमर लोग परेशान हो जाते हैं। यहाँ पर दिखा दे गाड़ी कितना चला हुआ है, 19,743 किलोमीटर चला हुआ है। दिख पा रहा होगा यहाँ पर। तो इतना में जो है हमारा साउंड चालू हो जाता है, क्योंकि गाड़ी चलती है तो टाइमिंग चेंज भी करता है, रोलर वगैरह भी करता है, और टाइफाइड जो रहता है हमारा इम्पोर्टेंट वो भी कटता है, और उसमें जो है पले आ जाता है। तो इस वीडियो में बताएंगे इसमें साउंड वाला इशू है, और इस तरह का साउंड का इशू हो जाता है तो किस तरह से आपको करना है। कुछ ओपन करने की ज़रूरत नहीं रहता है दोस्तों। तो आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। वीडियो में नए होंगे वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और हमारा बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहेगा। तो दोस्तों इस तरह का BS6 का अभी दौर हो गया है, और इस तरह से काफ़ी गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा है। इसीलिए हमने चाहा कि वीडियो बना दे, क्योंकि हमारा कस्टमर लोग और मैकेनिक लोग भी बहुत परेशान रहते थे। तो यहाँ पर साउंड सुना दे, गाड़ी स्टार्ट करके चाबी काउंट किए, यहाँ पर गाड़ी को सेफ मारे। तो यहाँ पर इंजन पे साउंड सुना है आपको, इंजन आ रहा है, क्या साउंड आ रहा है। ये कहना कि प्रॉपर से आपको बता दें, यहाँ पर सुनने वाले कितनी का साउंड आ रहा है। प्रॉपर सुनने में आ रहा है, किट का साउंड करता है, और गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। और कस्टमर का कहना है कि गाड़ी जब गर्म हो जाता है तो और ज़्यादा साउंड ज़्यादा करने लगता है, पूरा कटकट आवाज़ करने लगता है। तो दोस्तों किस चीज़ में कमी रहता है उसी चीज़ को आज को बताएंगे। तो गाड़ी चलने के बाद टाइमिंग चेंज भी करता है। तो इसमें जो हमारा ऑयल पंप वो साइड में दिया है, पहले स्प्लेंडर जो नॉर्मल था हमारा ऑयल पंप पूरा गरारी देता था इधर से, साथ में चैन भी टाइट रहता था, और हमारा ऑयल पंप भी काम करता था। अभी क्या है, सिस्टम चेंज कर दिया है, उधर ही कलाई साइड में हमारा करेंट से अटैच कर दिया है ऑयल पंप को, और इधर गरारी इस तरह से दे दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बने रहिए, आपको पूरा स्टेप बताएंगे किस तरह से करना है। यहाँ टाइमिंग चेन भी हमारा लूज है, पर हमारा नॉर्मल लूज रहता है तो चल जाता है, टाइफाइड से ज़्यादा इशू रहता है। तो यहाँ पर इस ढक्कन को खोल लेते हैं, ढक्कन को ओपन करते हैं, आपको सारा कुछ लाइव बताएंगे, क्योंकि प्रॉब्लम सोल्व नहीं होता है। तो सबसे मेन इशू क्या रहता है वो चीज़ को बताएंगे। यहाँ पर ओपन हो चुका है, और इस जगह पे 8 नंबर का पाना लेंगे हम, टी पाना, और यहाँ पर चेक करेंगे। यहाँ पर दिखा दे, तो यहाँ पर टाइमिंग चेंज देख पा रहे हो आप, लूज होगा एकदम। यहाँ पर दिखा दे, ये दिख पा रहा है पूरा तरह से हिल रहा है, तो नॉर्मल आवाज़ करता है। यहाँ पर दिखा दे, इस तरह से नॉर्मली लूज है। तो यहाँ पर हम टॉप कंडीशन में करेंगे, इस जगह पे इस तरह से दिखा दे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये हमारा टॉप में आ चुका है, ये हमारा टॉप कंडीशन में है, दिख पा रहा होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस दोनों ढक्कन को ओपन करेंगे, सारा कुछ लाइव बताएंगे दोस्तों, क्योंकि ज़्यादातर इशू इस तरह से हो रहा है, और इसीलिए हमने चाहा कि वीडियो दे दें, क्योंकि BS6 में बहुत सारा गाड़ी में इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है। तो यहाँ पर टाइफाइड का मेन इशू रहता है, और नॉर्मल गाड़ी था उसमें भी टाइफाइड अगर सही से एडजस्ट नहीं करता था भाई लोग, तो उसमें भी जो है इशू हो जाता था साउंड वाला। तो इसका टाइफाइड ऐसा साउंड करता है, लगता है टाइमिंग चेन कटा हुआ है, और उसी का साउंड है। तो यहाँ पर बता दें, इस ढक्कन को ओपन कर लेते हैं। तो नया मोबिल डाले हैं, पूरा तरह से सर्विसिंग हुआ है गाड़ी का। यहाँ पर जो है चेन स्पॉकेट वगैरह देख पा रहे हैं, सब कुछ ख़त्म था, सारा कुछ काम किया गया है। तो दोस्तों गाड़ी सर्विसिंग में आता है तो उसका क्या क्या कमी है वो सारा कुछ देखना पड़ता है। सर्विसिंग करके कस्टमर को दे देंगे तो सही चीज़ नहीं है दोस्तों, जो भी कमी है अगला से बात करके सब करना पड़ता है। तो यहाँ पर दिखा दे, टॉप में है, और यहाँ पर इस टाइफाइड को हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से पले है, ऊपर नीचे हो रहा है, तो यही साउंड करता है। नीचे दिखा दे, यहाँ पर जो हमारा आउटपुट सलेंसर वाला है, ये देख पा रहे हैं पूरा तरह से लूज है। यहाँ पर दिखा दे आपको, प्रॉपर तरह दिख पा रहा होगा। तो दोस्तों इसका जो सेटिंग होता है, सेटिंग उतर जाता है, सेटिंग उतरने के बाद चाहे कोई सा भी गाड़ी हो टाइफाइड साउंड करने लगता है। तो यहाँ पर 0.6 mm 0.8 mm इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। पर हम लोग मतलब नॉलेज इतना हो गया दोस्तों, हम लोग कभी गेज नहीं लगाते हैं, इसको परफेक्ट तरह से सेट करेंगे। सेट करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर जो है 9 नंबर का पाना यूज करेंगे, और इस तरह से इसको पुल्लर से पकड़ लें, इस तरह से लूज करना है यहाँ पर। तो इस तरह से टाइट करके इसको चेक करना है। तो प्रॉपर तरह से मिलाना है, खाली साइड पहले छोड़ना है, और ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। केम जो ये हमारा टाइफाइड जो है साइड पहले प्रॉपर तरह से वर्किंग में आना चाहिए। तो यहाँ पर देख पा रहे हो ये हमारा ऊपर नीचे पहले जितना था सारा हम ख़त्म कर दिए। साइड पहले है तो ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि गाड़ी चलते चलते बंद होने का इशू होता है। तो परफेक्ट तरह से मिलाना पड़ता है।
तो बहुत लोग क्या ट्रैफिक को एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, नया इंजन बनाते हैं और उसके बाद जो है साउंड का इशू रह जाता है। तो इस चीज़ को समझना पड़ता है दोस्तों। यहाँ पर जो है टाइट कर चुके हैं और यहाँ पर चेक करेंगे। तो यहाँ पर दिखाते ज़रा सा भी ऊपर नीचे पले नहीं है, दिख पा रहा होगा। और यहाँ पर साइड पले चेक करेंगे तो हमारा साइड पले है, इसको प्रॉपर तरह से टाइट कर लेते हैं यहाँ पर। तो दिख पा रहा होगा एकदम साइड पले हल्का मामूली सा है इसमें, और ऊपर नीचे पले बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा सेट हो चुका है। दूसरा बार हम क्या करेंगे, ये हमारा ज़्यादा है, उससे भी ज़्यादा लूज है दोस्तों। तो यहाँ पर जो है इस रबड़ को भी निकाल लेते हैं, यहाँ पर चिपक गया है तो यहाँ पर इसको भी लूज कर लेते हैं। तो इस चीज़ को लाइव इसलिए बता रहे हैं कि हमारा मैकेनिक भाई लोग 4-5 बार ट्रैफिक को एडजस्ट कर लेते हैं पर साउंड का इशू नहीं जाता है। तो सेट करने का तरीका होता है दोस्तों, सही तरीक़ा से सेट कीजिएगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। यहाँ पर लूज कर चुके हैं, इसको जितना मांगता है उतना हम इसको टाइट करेंगे। यहाँ पर इस तरह से घुमा लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर ज़्यादा टाइट हो गया, हल्का सा कम करेंगे यहाँ पर इस तरह से। तो थोड़ा सा और लूज करना पड़ेगा इस तरह से। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं खाली साइड पर ही छोड़ा हूँ और यहाँ पर इसको टाइट कर लेंगे इस तरह से। देख पा रहा होगा। तो इसको प्रॉपर तरह से टाइट करते हैं, यहाँ पर इस तरह से लगा लेते हैं इस पुल्लर को और इसको प्रॉपर तरह से टाइट करते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं एडजस्ट हमारा हो चुका है। तो इसको प्रॉपर टाइट करना है दोस्तों, क्योंकि हमेशा वो खेलते रहता है, ज़रा सा लूज रहेगा तो ये हमारा जो है एडजस्टर लूज हो जाएगा तो फिर प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ सकता है। तो यहाँ पर जो है इस तरह से पकड़ के प्रॉपर तरह से टाइट कर लेंगे। तो ये हमारा पूरा तरह से एडजस्ट हो चुका है। यहाँ पर लगा लेते हैं फटाफट, इस तरह से ढक्कन को लगा लेते हैं। सारा कुछ लाइव बताएंगे। तो इस रबड़ को भी निकाल लगा लेते हैं इस तरह से। इसमें बॉन्ड देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि नई गाड़ी है और इस तरह से ओरिंग ख़राब होता है तब लीकेज का इशू होता है। यहाँ पर लगा लेते हैं इस तरह से। दूसरा है ट्रैफिक कवर, इसको भी लगा लें इस तरह। जो हाथ से ही चढ़ना चाहिए, हाथ से चढ़ेगा तभी जाके टाइट करना है। तो यहाँ पर इस तरह से चढ़ा लेते हैं इसको। ये देख पा रहे हैं इस तरह से हाथ से चढ़ना चाहिए, पाना नहीं लगाना है जब तक ये प्रॉपर तरह से चढ़े ना। यहाँ टाइट हो चुका है, प्रॉपर तरह से टाइट कर देते हैं यहाँ पर, क्योंकि लीकेज का इशू नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर टाइट कर दिए हैं, नीचे वाला भी टाइट कर लेते हैं। तो जो भी काम कर रहे हैं तो उसको स्टेप बाय स्टेप करते जाना है, वरना बाद में दिमाग में नहीं रहता है तो लीकेज का इशू हो जाता है। यहाँ पर हो चुका है, इस तरह से हम इसको टाइट कर लेंगे। इस ढक्कन को यहाँ पर लगा लेते हैं, उधर से 10 नंबर बोल्ट रहता है, टाइट कर लेते हैं। यहाँ पर इस तरह से टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसको भी हम टाइट कर चुके हैं। सारा कुछ आपको लाइव बताएंगे। साउंड में कितना डिफरेंट है वो आप कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर स्टार्ट करेंगे गाड़ी को, इस जगह पे गाड़ी को ऑन किए, यहाँ पर स्टार्ट। तो सामने से आपको सुना दें, इसमें बिल्कुल साउंड आपको पता नहीं चलता होगा। देख पा रहा होगा एकदम नया साउंड हो गया, जो नया इंजन जैसा होता है उस तरह का साउंड हो गया। यहाँ पर देख पा रहे हैं पहले क्या थोड़ा झड़झड़ा रहा था, अब पूरा तरह से किटकिट किटकिट साउंड करता है। तो कस्टमर बोल रहा था कि गाड़ी जब गर्म होता था बहुत ज़्यादा साउंड करने लगा। तो अभी सारा कुछ लाइव बता रहे हैं आपको, परफेक्ट तरह से आपको आवाज़ सुना दें। यहाँ गाड़ी स्टार्ट है, सुन पा रहे होंगे सालों में किटकिट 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 करते रहता था। तो पूरा तरह से इसका आवाज़ जो है नॉर्मल हो चुका है दोस्तों। इसमें ना हम टाइमिंग चेन को चेंज किए ना कुछ भी किए, सिर्फ ट्रैफिक को एडजस्ट किए। तो इस चीज़ को समझना पड़ता है दोस्तों। ज़रूरी नहीं कि टाइमिंग चेन ही हमेशा मतलब कट जाता है। टाइमिंग चेन इसका लूज भी है लेकिन अभी चलेगा, कम से 20,000 तक खींचेगा, उसके बाद इसको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है परफेक्ट तरह से हो चुका है। साउंड आप सुन पा रहे होंगे यहाँ पर इस तरह से ट्यूनिंग में है गाड़ी और एकदम नॉर्मल हो चुका है साउंड। तो कभी भी काम कराए दोस्तों, सर्विसिंग जहाँ भी कराते हैं तो मैकेनिक से आपको मैकेनिक को बोल देना है, जो भी कमी रहेगा इसमें कर देना है और कोई तरह का इशू नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर परफेक्ट तरह से हो चुका है। एक बार और स्टार्ट के बता दें साउंड इसका, वापस सेल मारेंगे तो सुन पा रहे होंगे एकदम नॉर्मल हो गया। आवाज़ जो है पूरा तरह से गायब हो गई। गाड़ी को यहाँ पर ऑफ करें। इस तरह से टेक्निकल वीडियो डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन कॉल करो ताकि हमारे वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक के वीडियो यहीं करते हैं।